Hi, hello friends, welcome to Pulse Excel. So today in this session we are going to discuss some of the most important concepts from Inorganic Chemistry chapter. So here is the rule we are going to be studying in this session. That rule name is Wade-Mingos Rule. So basically these rules are going to be very important in point of view your CSI and NET examination. Because the in everywhere in the different types of the patterns they are going to be asking the question based on this Wade-Mingos rule. Sometimes this rule is also called as the Wade rule. So basically these Wade-Mingos rule have been extremely useful in the study of the borane type of the compounds, even your carboranes and the main group elements, even your transition metal carbonyl cluster. Okay, we are going to be study under these rules. Even though actually this rule also we are going to be referred to as your 4N, 5N, 6N rules also, to identify or to determine the geometry and the clusters classification. So this theory is also going to be known as also your polyhedral skeletal electron pair theory, means we can call it as in short PSEPT. So basically in short you should understand only the, from this rule we are going to be understand the type and the structure of your borans, means carboranes, even your main group element. So now as your favorite, you should always require some of the tricks and the bonus tip for your examination point of view. So without wasting our timing, we are going to be started with our trick point. So here is the actually formula I just going to be made to solve this question very easily in the examination in the short period of timing. So first step one in the trick, skeletal electron count. So on this basis also there are so many questions coming into your examination. So formula is ke liye hai to count this skeletal electron count, 2BH, 3CH plus one additional hydrogen and the addition of your anionic charges is present into the cluster. So, unka jo total count hoga, usse hum log bolte hai skeletal electron count. Then in the step 2, aapko yahan pe calculate karna hai number of electron pairs. So, number of electron pairs matlab is skeletal electron count ko when you are going to be divided by 2. So, whatever electron pair we will get, from that electron pair we came to know the exactly cluster type and its geometry. So, just take a look. If you will get the number of electron pair as a n plus 1, so the borane type will be the chloro. If you will get n plus 2, then type of the borane will be nido. If you will get n plus 3, then type of the borane will be arachno. And for n plus 4, it should be hypo. So, these are the actually borane types. Okay, so generally the general formula for your chloro boron, that should be BnHn2-. It's similarly like your organic chemistry when we are going to be study the alkane, alkyne and alkanes. So aapko wo general formula hota hai. In the same way the chloro boron having this general formula BnHn2-. If I'm going to be minus one of the vertex, means vertices from this chloro, means one vertex if missing from this chloro, so that boron is known as what you are nido. If two vertex is missing from chloro, so we can call it as arachno. And in the same way, if three vertex, mean three vertices missing from this chloro, means from this formula, so we can call it as a hypoborane. So these are the depending upon the vertices. So here the N, that N is going to be what indicates you the number of vertices, means the number of boron and the carbon atoms present to the cluster. So that you should keep in mind. So from these chart and from these what basic formula, you are able to know the exact type and the structure of your borane type of the compound, means your carborane also. Then next will be from this actually table you also concluded the geometry of the your compounds also. If your vertices are having 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 or the 12. So depending on that, they are also having their geometries. So these are the geometry. If the number of vertices, okay, in the borane cluster should be 8. So the according to that geometry will be dodecahedral. If the geometry will be the 12, okay, so your geometry of that particular cluster will be the icosahedron. So depending on the number of vertices, you also carried out or find out the geometry of that particular cluster. So I hope so now you should understand. So you should only remember this chart for your point of view the board examination. But depending upon another also, I just earlier said that there will be the some of the another trick also I just going to be provide you depending upon the valence electron. So depending upon the valence electron also, we should able to know the borane
type and their geometry. So here is the 4n plus 2 rule. So, अगर आपको यहाँ पे valence electron से आप अगर ये calculation करते हो, तो अगर आपको अगर 4n plus 2 मिलता है, तो उसे हम लोग बोलते हैं close of borane. 4n plus 4 indicates needle borane. 4n plus 6 indicates arachno and 4n plus indicates hypoborane. तो यहाँ पर से आपको क्या करना है? Whatever cluster is given to you, in that cluster whatever okay elements are going to be present, that has to be multiplied with this valence electron, and whatever remainder is going to be remaining by dividing 4 to the total electron, so we can calculate this as a type of the borane. And these are the transition metal cluster if it is going to be provided. So you have to use the 14n plus 2 rule. So main one by one aapko ye sare tricks and the rule I'm just going to be provide you. I hope so aap logon ye sab टाइप कर लिया होगा, नोट डाउन कर लिया होगा, बिकॉज दिस इज द मोस्ट इम्पोर्टेंट स्टूडेंट, बिकॉज सीएसआर नेट एग्जामिनेशन में ये क्वेश्चन वेट्स रूल के पूछे ही जाते हैं. ठीक है, सो नाउ वी आर गोइंग टू बी स्टार्टेड विद आवर एक्चुअल सेशन, मींस योर एग्जांपल्स. तो एग्जांपल्स थ्रू हमें पता चलेगा कि ये फॉर्मूला हमें यूज कैसे करना है. तो यहाँ पर सबसे पहले आपको इस तरह से कुछ क्वेश्चन होते हैं एग्जाम में. तो यहाँ पर आपको दिया हुआ है स्टूडेंट क्वेश्चन, दैट अब क्वेश्चन यहाँ पे हम लोग पहले तो पढ़ते हैं. That according to Wade's rule, okay, the structure of B10C2H12 and B9C2H11 to minus respectively are. अब हमें इन बोरॉन जो कंपाउंड जो दिया है इसका हमें क्या फाइंड आउट करना है, स्ट्रक्चर आइडेंटिफाई करना, वेदर इट्स अ नीडो क्लोज और अरैक्नो. सो सिंपल, अब जैसे मैंने यहां पर आपको बोला था यू शुड यूज द सिंपल स्टेप, ये फॉर्मूला हमें यहाँ पे क्या करना है स्टूडेंट, यूज करना है. तो सबसे पहले हमें क्या करना है, इनका स्केलेटल इलेक्ट्रॉन काउंट करना है. सो अकॉर्डिंग टू दिस फॉर्मूला ओके हमें क्या करना है, स्केलेटल में 2BH. तो हम लोग सबसे पहले स्टार्ट करते हैं आंसरिंग के लिए. तो हमारा सबसे पहले यहाँ पे फॉर्मूला हम लोग लिख देते हैं, दैट B10C2H12. अब SEC हम लोग कैलकुलेट करते, मतलब व्हाट स्केलेटल इलेक्ट्रॉन काउंट, फॉर्मूला क्या है 2BH, मतलब BH बॉन्ड कितनी, वो हमें मल्टीप्लाई करना है 2 से. अब यहाँ पे BH बॉन्ड अगर देखा, B कितने हैं 10, मतलब यहाँ पे हाइड्रोजन इसमें से हम लोग 10 निकालेंगे, तो उसको कितना होगा, मतलब 2 × 10, तो मतलब BH बॉन्ड मेरे कितने हुए टोटल 10. अब प्लस 3CH, हाँ तो अब यहाँ पे मैंने लिखा 3. अब CH बॉन्ड यहाँ पर कितने हैं, 2 कार्बन है, तो इसमें से 10 चले गए बोरॉन के साथ, तो 2 बचे हाइड्रोजन किसके साथ एड हो जाएंगे, कार्बन. तो मतलब 2 कितने हैं हमारे, CH बॉन्ड गोइंग टू बी प्रेजेंट. अब एडिशनल हाइड्रोजन यहाँ पे बचता है, नहीं है, तो हम लोग कुछ ऐड नहीं करेंगे, एनायनिक चार्ज है क्लस्टर के ऊपर नहीं है, तो सिर्फ इतना ही हमारा होगा स्केलेटल इलेक्ट्रॉन काउंट. सो नाउ स्टार्ट द काउंटिंग, 10 × 20, 3 × 6, तो कितना होगा यहाँ पे स्टूडेंट, 26, दैट विल बी द योर आंसर. अब नेक्स्ट क्या करना है, मुझे नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन पेयर काउंट करना है. सो स्टार्ट द नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन पेयर विल बी, अब क्या होगा, स्केलेटन इलेक्ट्रॉन काउंट डिवाइडेड बाय 2, तो ये हमारा आंसर वाज 26 / 2, तो यहाँ पे मुझे कितना मिला, यहाँ पर आंसर 13, दैट आंसर आई विल गेट ओवर हियर. अब यहाँ पे 13 मिलने के बाद हमें ये देखना है कि नंबर ऑफ वर्टाइसेस यहाँ पर आपको कितने दिए हुए, ठीक है. सो जस्ट फर्स्ट राइट डाउन द नंबर ऑफ वर्टाइसेस. अब नंबर ऑफ वर्टाइसेस मतलब नंबर ऑफ बोरोन एंड कार्बन दैट इज गोइंग टू बी प्रेजेंट इन टू द गिवन स्ट्रक्चर. अब बोरोन और कार्बन कितने काउंट कीजिए, 10 प्लस 2 कितने है 12, सो नंबर ऑफ वर्टाइसेस कितने यहाँ पर 12, बराबर. तो मतलब इसका मतलब क्या है, 12 में अगर मैंने कितना फिगर ऐड किया तो मुझे यहाँ पे टोटल इलेक्ट्रॉन पेयर 13 मिलेगा, 1, सो आई विल गेट 13. तो इसका मतलब 12 प्लस 1 का मतलब यहाँ पर 12 क्या मेरा n, सो n प्लस 1 आई एम गेटिंग दी योर आंसर. तो अगर मेरा n प्लस 1 इलेक्ट्रॉन पेयर है, सो व्हाट टाइप ऑफ द बोरेन स्टूडेंट, यूर क्लोजो. तो इसका मतलब मुझे जो ये स्ट्रक्चर दिया हुआ है इसका आंसर मेरा यहाँ पे बच्चों क्या है, दिस कंपाउंड विल बी योर क्लोजो. अब यहाँ पे सबसे इजी आपको यहाँ पे आइडेंटिफिकेशन पता चल जाएगा. अब ये है नीडो, ये नीडो, तो डेफिनेटली ये दो यहाँ से क्या हो जाएंगे मेरे, कैंसिल हो जाएंगे. अब बचा कौन सा मेरा, फर्स्ट एंड थर्ड, मतलब इन दोनों में से मेरा एक कोई तो राइट आंसर है. तो अब हम लोग यहाँ पे स्टार्ट करते हैं सेकेंड का कैलकुलेशन. अब सेकेंड देख लीजिए क्या दिया है मुझे, B9C2H11 एंड 2-. सेम मेथड हम लोग करेंगे, पहले क्या करेंगे, स्केलेटल इलेक्ट्रॉन काउंट. अब क्या करना है, 2BH कितने, अब यहाँ पे 9 है, इसमें से मैंने 9 निकाली है, तो 9 होगा. प्लस 3 क्या करना है आपको, CH बॉन्ड. अब CH बॉन्ड कितने यहाँ पर है, 2, तो इसमें से मैंने 2 निकाली है, तो यहाँ पर मेरा हुआ 2CH बॉन्ड. अब मुझे बताइए 9 प्लस 2 कितने,
11, तो मतलब मेरे 11 हाइड्रोजन निकल गए, तो यहाँ पे एडिशनल हाइड्रोजन है नहीं है, बट एनायनिक चार्ज यहाँ पर एडिशनल है, तो वो 2 यहाँ पे क्या होगा, एड होगा. नाउ मेक द एडिशन. अब एडिशन कर लीजिए कितना, 9 2 जा. अब मुझे बताइए एडिशन कितना होगा स्टूडेंट यहाँ पर इनका. अगर मैंने इनका एडिशन यहाँ पे कर लिया, सो आई विल गेट ओवर हियर 26. तो मुझे कितना मिलेगा एडिशन इसका टोटल 26. अब नेक्स्ट हम लोग क्या करेंगे, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन पेयर्स. तो यहाँ पे होगा 26 डिवाइडेड बाय 2, हाउ मच, दैट शुड बी 13, बराबर. तो अब ये करने के बाद नेक्स्ट हमें क्या करना है, नंबर ऑफ वर्टाइसेस. अब नंबर ऑफ वर्टाइसेस इन द गिवन स्ट्रक्चर विल बी हाउ मच, 9 + 2 कितना हुआ, 11 दिया हुआ है. तो अगर ये मेरे पास 11 है, तो 11 में मैंने कितने मिलाने के बाद मुझे यहाँ पे 13 फिगर मिलेगा. सो 11 + 2 इज इक्वल टू वॉट, 30. तो इसका मतलब मेरा यहाँ पे वर्टाइसेस क्या होगा, n+2. और अगर आपको यहाँ पे आंसर स्टूडेंट n+2 मिलता है, सो अकॉर्डिंग टू यूर नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन पेयर इफ n+2, सो यूर टाइप ऑफ बोरेन विल बी नीडो, करेक्ट. तो यहाँ पर हम लोगों ने लिखा, इसको जो आपको आंसर मिलेगा वो होगा आपका नीडो. अब मुझे बताओ आउट ऑफ द 4 ऑप्शन, ये 2 तो मेरे पहले ही कैंसिल हुए थे, ये मेरा क्लोजर रैक्नो, ये मेरा क्लोजर नीडो, तो हमें कौन सा मिला यहाँ पे, सो द 3rd विल बी योर राइट आंसर. सो दिस इज हाउ इन द एग्जामिनेशन यू शुड कैलकुलेट दिस टाइप ऑफ द बोरॉन आंसर. आई होप सो यू शुड गेट. अब हम लोग देखते हैं सेकेंड. अब ये तो सबसे ईजी है स्टूडेंट, देख लीजिए यहाँ पर दिया है अब आपको क्वेश्चन, द स्ट्रक्चर ऑफ B12H12 2- आयन, ये बोरॉन क्लस्टर है इज. अब इसमें मुझे बताना है कि स्ट्रक्चर दिया हुआ है, तो इस स्ट्रक्चर के लिए ज्योमेट्री क्या, तो सिंपल है. मैंने सबसे पहले आपको क्या बोला था, इफ यू हैव ओके अलोंग विथ योर नंबर ऑफ वर्टाइसेस, सो फ्रॉम दैट वर्टाइसेस यू शुड एबल टू टेल मी द एग्जैक्ट ज्योमेट्री. अब अगर यहाँ पर सिंपल आपको क्या करना है, स्ट्रक्चर में वर्टाइसेस देख लीजिए कितने हैं, वर्टाइसेस बोरॉन कितने हैं, 12. तो अगर बोरॉन मेरा 12 है, मतलब वर्टाइसेस मेरा 12 है, तो ज्योमेट्री कौन सी होगी, इकोसाइड्रॉन. सो इट्स वेरी इजी, सो योर राइट आंसर विल बी 4. है इजी, कुछ करना ही नहीं. सी आपको जो मैंने ट्रिक बोला है, मतलब ये चार्ट और ये टेबल आपको सिर्फ याद होना चाहिए, देन यू शुड एबल टू सॉल्व ऑल द क्वेश्चन इन द एग्जामिनेशन. अब 3rd देखते हैं हम लोग, द करेक्ट क्लासिफिकेशन ऑफ द गिवन बोरॉन क्लस्टर रिस्पेक्टिवली. अब ये हमें कुछ दिए हुए उन्होंने बोरॉन क्लस्टर, जिसे हमें क्या करना है, बताना है कि वो क्लोजो है, नीडो है या फिर अरैक्नो है. तो हम लोग अब आंसर स्टार्ट करते. सबसे पहले मुझे क्लस्टर दिया हुआ है यहाँ पर उन्होंने B5H5, और क्या दिया है स्टूडेंट यहाँ पर मुझे उन्होंने 2-, बराबर. अब देख लीजिए मैं कैसे इसको सॉल्व करती हूँ. सो अकॉर्डिंग टू यूर ट्रिक, सबसे पहले हम लोग कैलकुलेट करेंगे स्केलेटल इलेक्ट्रॉन काउंट. 2 क्या होगा मेरा, BH. अब BH कितने है? मेरे 5 है, चले गए. अब CH बॉन्ड यहाँ पर है, कुछ भी नहीं है, तो वो होगा 0. एडिशनल हाइड्रोजन है 0, बट एनायनिक चार्ज है यहाँ पर 2, तो वो ऐड होगा. अब मुझे बता काउंट कितना होगा, 5 2 10 + 2 12. अब नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन पेयर्स कैलकुलेट करते, सो दैट शुड बी 12 / 2, तो कितना होगा, 6 यू विल गेट. अब मुझे बताओ नंबर ऑफ वर्टाइसेस कितने हैं मेरे पास यहाँ पर, 5. तो 5 में मुझे कितना मिलाने के बाद यहाँ पे मिलेगा, 6 1, तो दैट इज हाउ यू विल गेट द n+1. इसका मतलब B5H5 2- जो हमें स्ट्रक्चर दिया गया है अकॉर्डिंग टू n+1 दैट शुड बी क्लोजो. तो यहाँ पे मैंने फर्स्ट आंसर को लॉक किया, तो मेरा फर्स्ट स्ट्रक्चर टाइप ऑफ बोरॉन क्लोजो. अब हम लोग देखते हैं सेकेंड वन. अब मुझे सेकेंड दिया हुआ है B5H9, ठीक है. सो स्टार्ट स्केलेटन इलेक्ट्रॉन काउंट, 2BH कितना हुआ, 5. CH है नहीं. अब B5 में से अगर इसमें से मेरे 5 हाइड्रोजन BH बॉन्ड के साथ चले गए, तो रिमेनिंग एडिशनल हाइड्रोजन कितने बचेंगे मेरे, 4 हाइड्रोजन. सो दैट शुड बी, यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, उसको ऐड करेंगे. जैसे कि मैंने यहाँ पे बोला था 2BH 3CH + एडिशनल हाइड्रोजन हमें ऐड करना है, देन एनायनिक चार्ज. अब मैंने 4 ऐड कर लिया, एनायनिक चार्ज है यहाँ पर नहीं, तो मुझे काउंट बताओ, 5 2 10 + 4 14 हुआ. अब नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन पेयर्स कितना होगा, 14 / 2, कितना मिलेगा मुझे यहाँ पे आंसर, 7. सो देयरफॉर नंबर ऑफ वर्टाइसेस इज इक्वल टू कितना है मेरा यहाँ पे, 7 ही. कितने वर्टाइसेस हमारे यहाँ पे स्टूडेंट, सॉरी 5 है हमारे,
बराबर, तो 5 में मैंने कितने मिलाने के बाद मुझे यहाँ पे मिलेगा 7, 2, दैट इज मींस यहाँ पे मेरा वर्टेक्स क्या मुझे मिला n प्लस 2, अगर मेरा n प्लस 2 है सो द गिवन स्ट्रक्चर विल बी स्टूडेंट व्हाट नीडो, तो ये हुआ मेरा नीडो। अब मुझे थर्ड आई होप सो मुझे सॉल्व करने की जरूरत नहीं है स्टूडेंट, बिकॉज द टू आंसर आई विल गेट। सो अगर ये मेरे स्टार्टिंग के आंसर है क्लोजो नीडो, तो देख लीजिए क्लोजो अरेक्नो है, ये मेरा कैंसल, अरेक्नो क्लोजो कैंसल, नीडो अरेक्नो कैंसल, सो डेफिनेटली दिस विल बी द राइट आंसर, मतलब फर्स्ट क्लोजो सेकंड नीडो, तो इसका मतलब आप अगर थर्ड सॉल्व करते डेफिनेटली यू विल गेट अरेक्नो, सो दिस इज हाउ यू विल गेट द करेक्ट आंसर, आई होप सो यू शुड अंडरस्टैंड। नाउ जैसे हम लोगों ने अभी क्वेश्चन ये सॉल्व किए वैसे ही एक मतलब सेम क्वेश्चन आपको पूछा गया था जून 2016 सीएसआर नेट एग्जामिनेशन में, दिसंबर 17 में अभी आपको एक क्वेश्चन किया था और दिसंबर 18 में भी आपको क्वेश्चन पूछा गया था। जून 16 में आपको क्वेश्चन कुछ इस तरह से पूछा था नेट एग्जाम में उन्होंने, द कैलकुलेट नंबर ऑफ स्केलेटल इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट इन द कंपाउंड, पूरे हमें कुछ कार्बोरेन दिए थे, कार्बोरेन का मतलब जब कार्बन और बोरान दोनों क्लस्टर में होते हैं उसे बोलते हैं कार्बोरेन, और सिर्फ जब बोरान होते हैं उसे हम लोग बोलते हैं बोरान क्लस्टर, ओके रिस्पेक्टिवली। तो जस्ट मैं आपको फटाफट से सॉल्व कर देती हूँ, अब आपको भी समझ में आएगा। तो सबसे पहले ही हमारे यहाँ पे कार्बन 2 B3 H5, अब स्केलेटन इलेक्ट्रॉन काउंट के लिए स्टूडेंट क्या करना है हमें, सबसे पहले 2 BH, अब BH बॉन्ड कितनी है 3, प्लस 3 CH, अब CH बॉन्ड यहाँ पे कितने हो गए स्टूडेंट 2 होंगे, अब मुझे बताओ 2 प्लस 3 5, मतलब सारे हाइड्रोजन चले गए एनायनिक चार्ज नहीं है, तो टोटल काउंट क्या होगा 3 2 6 प्लस 6 12, सो इन द फर्स्ट केस स्केलेटल इलेक्ट्रॉन काउंट विल बी क्लियर। अब सेकेंड सॉल्व करते हैं C2B4H6, स्केलेटल इलेक्ट्रॉन काउंट ही हमें सिर्फ कैलकुलेट करना है स्टूडेंट ना, आगे कुछ कैलकुलेट नहीं करना है बिकॉज उन्होंने टाइप नहीं पूछा, सिर्फ हमें क्वेश्चन में पूछा गया था जून एग्जामिनेशन में स्केलेटल इलेक्ट्रॉन काउंट। अब फिर से 2 BH, अब BH कितने हैं 4, प्लस 3 CH कितने हैं यहाँ पर 2, अब 4 प्लस 2 कितने हुए 6, मतलब सारे हाइड्रोजन चले गए, मुझे बताओ 4 2 8 प्लस 6 कितना हुआ यहाँ पे 14, आई होप सो यू विल गेट। और थर्ड दिया है B5H9, अब B5H9 का अभी हम लोगों ने करंटली सॉल्व किया था, सो B5H9 का स्कोर टोटल इलेक्ट्रॉन काउंट कितना है यहाँ पर स्टूडेंट 14, तो मैं यहाँ पे डायरेक्टली लिख देती हूँ 14। अब आइडेंटिफाई कीजिए 12 14 14, करेक्ट आंसर कौन सा स्टूडेंट आपका दिस वन, सो हे इजी। तो एग्जाम में आप विदाउट लॉसिंग एनी सिंगल सेकेंड और सिंगल मोमेंट आप यूजिंग दिस ट्रिक आप इक्वेशन सॉल्व कर सकते, ये आपको सीएसआर नेट जो जून का जो एग्जाम हुआ था 16 में तभी क्वेश्चन आपको पूछा गया था। अब हम लोग नेक्स्ट सॉल्व करते हैं दिसंबर 17 में पूछा गया था क्वेश्चन आपको एग्जाम में, अकॉर्डिंग टू वेड्स रूल द क्लस्टर टाइप और ज्योमेट्री बताना था हमें। अब यहाँ पर कुछ बोरॉन और कार्बोरेन नहीं दिया, मैंने जैसे कि बोला था मेन ग्रुप एलिमेंट जो होते हैं ट्रांजिशन मेटल क्लस्टर भी हम लोग वेड रूल से कैलकुलेट कर सकते हैं, अभी तक ये मैंने आपको बताया नहीं था, मैं यहाँ पर आपको सॉल्व करके देती हूँ। दैट हाउ वी आर गोइंग टू बी डीलिंग विद दी, अगर कोई क्लस्टर होता है तो उसको हम लोग जनरली ट्रांजिशन मेटल क्लस्टर और क्लस्टर वैलेंस इलेक्ट्रॉन थ्योरी से भी हम लोग इक्वेशन सॉल्व कर सकते। सो जस्ट टेक अ लुक, अब यहाँ पर आपको क्या दिया हुआ है स्टूडेंट, उन्होंने 3 दिया हुआ है 9 मतलब SN9 दिया है एंड 4 माइनस दिया हुआ है, बराबर। अगर आपको ऐसे कोई क्लस्टर टाइप क्वेश्चन आता है देन हाउ यू आर गोइंग टू बी डीलिंग विद दैट पर्टिकुलर क्वेश्चन, सो जस्ट टेक अ लुक। तो सबसे पहले यहाँ पर क्या होगा, हमें इसका ग्रुप नंबर लिखना है 3 के लिए, जैसे कि हम लोगों ने अर्लियर इसमें मैं आपको बताया था व्हाट विल बी द ग्रुप नंबर एंड व्हाट विल बी द वैलेंस इलेक्ट्रॉन, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पर कितना है जो हमें एलिमेंट दिया हुआ है उसका फिगर लिखना है, तो हाउ मेनी टीन विल बी गिवन टू यू 9, ओके मैं आपको डिफरेंट कलर पेन से बताती हूँ ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो। तो हमारे टीन कितने यहाँ पर है, पहले तो 9 है बराबर, प्लस चार्जेस जो हमारे यहाँ पे नेगेटिव है दैट हैज टू बी मल्टीप्लाई, सो प्लस 4, सो आपका ये होगा टोटल इलेक्ट्रॉन काउंट। अब यहाँ पर मुझे बताओ 3 जो है उसके वैलेंस इलेक्ट्रॉन होते हैं 4, सो 9 प्लस 4 इंटू 4 काउंट कीजिए कितना होगा 36 प्लस 4, सो यहाँ पर हुए मेरे ये 40 इलेक्ट्रॉन, ठीक है। अब जो मेरा 4n प्लस 2 रूल है अकॉर्डिंग, बिकॉज यहाँ पर मैंने क्या लिया है वैलेंस इलेक्ट्रॉन लिया है बराबर, सो अगर मैंने यहाँ पे वैलेंस इलेक्ट्रॉन लिया है तो वैलेंस इलेक्ट्रॉन थ्योरी में आपको क्या करना होता है 4n प्लस 2 जो रूल है मेरा, जैसे कि मैंने आपको यहाँ पर बोला था, जस्ट फिर से मैं आपको दिखा देती हूँ, सो दीज आर द रूल, वैलेंस इलेक्ट्रॉन आपको यूज करना है, 4n प्लस 2 अगर आता है तो क्लोजर है, 4n प्लस 4 आता है तो नीडो। तो सबसे पहले क्या करना है, टोटल इलेक्ट्रॉन काउंट मैंने यहाँ पे कर लिया, फिर अब ये जो मेरा टोटल इलेक्ट्रॉन काउंट होगा
इसको मुझे डिवाइड करना है बाय 4 से, किसे मैं डिवाइड करूंगी बाय 4 से, बिकॉज ये हमारा कौन सा रूल हम लोग देख रहे हैं, 4n+n रूल, ठीक है, 4n+2 रूल। अब अगर मैंने 4 को 40 से डिवाइड किया बराबर, तो यहां पर मुझे मिलेगा क्या स्टूडेंट आंसर, बता हाउ मेनी द रिमाइंडर इज गोइंग टू बी रिमेनिंग ओवर हियर, द ओनली द 4 दैट शुड बी रिमेनिंग। तो यहां पे मेरा आफ्टर दिस रिमाइंडर विल बी आई विल गेट द 4। तो अगर ये मेरा 4 यहां पर रिमाइंडर होता है, ओके, सो अकॉर्डिंग टू माय रूल दैट योर क्लस्टर विल बी, टेक अ लुक कौन सा होगा, नीडो। तो 4n+4 अगर हमारा यहाँ पे स्ट्रक्चर होता है, सो योर स्ट्रक्चर शुड बी व्हाट स्टूडेंट, नीडो बोरेन दैट यू विल गेट। अब ये कैसे यहाँ पे मुझे मिला वो मैं आपको बता दिया, दैट 4, अब n मतलब मेरा क्या है, नंबर ऑफ वर्टाइसेस, तो यहाँ पे मैंने किया 9+4, तो कितना हुआ मेरा 9 4 36+4 कितना यहाँ पे हुआ मेरा 40 बराबर। तो आपका मतलब ये कौन सा है स्ट्रक्चर आपका, नीडो। तो दिस इज हाउ सिंपली यू शुड कैलकुलेट बाय यूजिंग द 4n+2 रूल ऑल्सो यू शुड एबल टू नो। अब यहाँ पे मुझे जैसे कि नीडो पता चला, तो इसका मतलब ये क्लोजो मेरा कैंसिल हुआ आंसर, क्लोजो अरेक्नो नीडो, इसका मतलब जो मुझे दिया हुआ जो स्ट्रक्चर है उसकी ज्योमेट्री यहाँ पे ट्राई कैप सॉरी मोनो कैप स्क्वेयर एंटोप्रिज्म, ठीक है, आई होप सो यू शुड अंडरस्टैंड दिस ऑल्सो। अब नेक्स्ट यहाँ पर मैं दिसंबर 18 में मतलब लास्ट ईयर दिसंबर एग्जाम में एक क्वेश्चन पूछा गया था, द क्लस्टर टाइप एंड ज्योमेट्री ऑफ द स्पीसीज इज, ये आपको क्लस्टर दिया हुआ है, नाउ दिस इज द ट्रांजिशन मेटर क्लस्टर क्लोजो नीडो अरेक्नो पूछा है, सो दिस इज नाउ योर टाइम टू टेस्ट योर सेल्फ क्वेश्चन। सो इफ यू अंडरस्टैंड अबाउट ऑल द एग्जाम्पल्स प्रॉपरली एंड करेक्टली, सो जस्ट कमेंट योर आंसर दैट वॉट इज द राइट आंसर फॉर दिस क्वेश्चन। इफ यू हैव स्टिल एनी डाउट यू शुड सिंपली आस्क मी, आई डेफिनेटली रिजोल्व योर ऑल द प्रॉब्लम। सो थैंक यू सो मच वॉचिंग दिस वीडियो, इफ यू रियली लाइक दिस वीडियो डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब अस, वंस अगेन थैंक्स अ लॉट।